हेलो गाइस। हम हिंदी टाइपिंग की प्रैक्टिस कर रहे हैं जो सीपीसीटी एसएससी एमपी एएसआई के लिए हमें करना पड़ता है। देखो प्रैक्टिस कर रहे हैं करके राशि शेख हरे रही की शीशा काया कोशिश हाय सकरी काका सखा सखा हारी शाकाहारी रह कर रीस सरस सीरा करो गोरिया हार से रोया यहाँ सरकार से किस रोग हीरा सीरा हस सार सका सका कार विसक साहस सारा सारा शंकर हिंसा सो शंकरी हंस कर हाँ साई सरा हरी यहाँ की कंकर कंकर शासक यहाँ के साख का ही कहिया सिया सियासी शोर यहीं सर फरसी कह काशी सासी का शायर शेरो शंकरा सोहर हक सिरे कंस या को कहा सीरा यारा काश कहे ये शेर सिरा सिर के सेहरा सहरा करे केरी का हर रस रेस कायर सी यार सियार शहर यार करारी करारी केसर केसर राय कल होकर होकर केसर सके सक शंकर की शिकार किया सीख की राया किराया ही साक याक कस सही सीकर सी कस सिकस कोरा कह हरा रीसा रीसा केस हंसी रह रहा रास केसरी केसरी हिंसक हिंसक और रहे सीरा किसी किसी सी रोही किसी शेयर शरीर शरीर और हंस कर
के संसार साहस सारी शिकारी से सा कहीं शासकों केस यारी यस रहा हो सीखरा हास हस। ठीक है गाइस, ऐसे ही हिंदी टाइपिंग की प्रैक्टिस करने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।